डियर स्टूडेंट, आज हम लोग एक न्यूमेरिकल करेंगे बैलेंसिंग ऑफ भी इंजन्स के ऊपर। हमने भी इंजन जो कि हमारा लेक्चर नंबर 159 था, लेक्चर नंबर 159, उसमें भी इंजन पे काफ़ी सारा जो है ना हमने कॉन्सेप्ट बताया था और एक काफ़ी लेंदी जो है डेराइवेशन भी हमने किया था। और डेराइवेशन करने के बाद ये आपके सामने है, ये डेराइवेशन में ये आया था। तो अब इस डेराइवेशन को हम एक बार यहाँ पहले लिखेंगे, उसके बाद न्यूमेरिकल पढ़ेंगे। ये देखिए यहाँ पे एफ पी जो है, एफ पी, चूँकि ये जो है, आप बोलिएगा कि सर आप डायरेक्ट भी इंजन पे कैसे आ गए। तो चूँकि ये क्वेश्चन में ऑलरेडी पढ़ते ही है भी ट्विन इंजन, तो दिमाग में भी इंजन का कॉन्सेप्ट भी आ जाना चाहिए अपने को। और कॉन्सेप्ट के साथ साथ ही, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट के ही साथ जो है अपने पास जो है फार्मूला आ जाना चाहिए। तो चूंकि हमने डेराइव जो है किया है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ। आप भी यदि किए होंगे तो आपको याद होगा, नहीं किए हैं तो एक बार प्लीज़ इसको ज़रूर कर लीजिएगा। उसमें थोड़ी बहुत मिस्टेक भी हो गई थी, वो भी हमने करेक्ट कर दिया था बाद में। तो ये आपका प्राइमरी फोर्स का हो गया, प्लस ये साइन स्क्वायर अल्फ़ा और साइन थीटा का स्क्वायर। अब घबराइएगा मत, बिल्कुल मैं इसको इत्मीनान से समझाऊंगा आपको, ठीक है ना। और ये सेकेंडरी फोर्स का हो गया था। सेकेंडरी फोर्स क्या है, 2m ओमेगा स्क्वायर आर अपन एन, और स्क्वायर रूट जो है यहाँ पे ये साइन अल्फ़ा और साइन 2 अल्फ़ा और साइन 2 थीटा का स्क्वायर, और प्लस कॉस अल्फ़ा, कॉस 2 अल्फ़ा और कॉस 2 थीटा का स्क्वायर। ठीक है दोस्त, अब ये फार्मूला हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए। लेकिन मैं फिर आपको बताया था कि ये फार्मूला याद रखना इतना आसान नहीं है, इसलिए इसमें आप इसको डेराइवेशन जरूर सीख लीजिएगा कि डेराइव करते तो करते कैसे हैं, पहला चीज़। दूसरा चीज़ कि इसमें टर्मिनोलॉजी, m क्या है, मास ऑफ द रेसिप्रोकेटिंग पार्ट्स, एंगुलर वेलोसिटी ऑफ द क्रैंक, रेडियस ऑफ द क्रैंक, अल्फा इज द एंगल बिटवीन टू इंजन्स, ठीक है ना, अल्फा क्या है यहाँ पे, और ये थीटा इज द क्रैंक एंगल, ठीक ना। अब हम लिखते हैं यहाँ पे गिवन कि क्या क्या दिया है, ठीक ना। क्या ये जितना चाहिए उतना दिया है, हमें नहीं दिया है तो दिया क्या है और मांग क्या रहा है। देखिए यहाँ पे ए भी ट्विन इंजन हैज द सिलेंडर एक्सिस एट राइट एंगल्स, दैट मीन्स कि 2 अल्फा दे दिया है 90 डिग्री। ध्यान दीजिए, तो अल्फा कितना निकल गया आपका 45 डिग्री। ये अल्फा जो है आपको 2 अल्फा दे दिया है 90 डिग्री, ठीक है। एंड द कनेक्टिंग रॉड ऑपरेट्स ए कॉमन क्रैंक, ठीक है। द रेसिप्रोकेटिंग मास पर सिलेंडर इज 11.5 kg, दैट मीन्स कि m कितना दे दिया है 11.5 kg। एंड द क्रैंक रेडियस r 0.075 ले लें मीटर में, डायरेक्ट 75 mm दिया है। तो द लेंथ ऑफ द कनेक्टिंग रॉड l कितना दिया है 0.3 मीटर, सो दैट इंजन में बी बैलेंस्ड फॉर प्राइमरी फोर्स by means of a revolving balance mass. If the engine speed is ओमेगा दिया है कितना 500 rpm दिया है, सॉरी n दिया है, तो यहाँ से ओमेगा निकाल सकते हैं 2 पाई n, 500 डिवाइडेड बाई 60, तो ये आप ओमेगा निकालेंगे तो ये आपका निकल कर आएगा 52.37, ठीक है ना। तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम सेकेंडरी रिजल्टेंट सेकेंडरी फोर्स, ये तो प्राइमरी फोर्स होता था, ठीक ना, और ये मांग रहा है सेकेंडरी फोर्स, ठीक ना। तो हम निकाल लेते हैं, ठीक ना। यहाँ पे जो है, क्योंकि रिजल्टेंट प्राइमरी फोर्स इज द बेसिकली सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक ना, ऑफ दिस गिवन मास, ठीक ना, एट द क्रैंक रेडियस आर, एट द क्रैंक रेडियस आर विच इज रोटेटिंग विद एन एंगुलर वेलोसिटी ऑफ ओमेगा, ठीक ना, एंड दैट विल बी बैलेंस्ड बाई ए रोटेटिंग मास, ठीक है ना। तो यहाँ पे सब वैल्यू यदि हम रखेंगे, देखिए तो क्या वैल्यू नहीं है, ये 2 है, m की जगह पे 11.5 है, ठीक है ना। और ओमेगा जो है, ओमेगा जो है कितना है 52.37 है, ठीक है ना। और ये r जो है 0.075 है, ठीक है ना। और इधर अब आ जाइए, cos 45 डिग्री, तो कॉस स्क्वायर है
तो cos 45 डिग्री 1/√2 होता है, ठीक है। तो ये 1/2 हम दें और ये cos थीटा का स्क्वायर और प्लस, ठीक है, यहाँ पे साइन स्क्वायर अल्फ़ा, तो साइन अल्फ़ा मतलब 1/√2, तो 1 जो है यहाँ भी 2 आ जाएगा और साइन थीटा का स्क्वायर। इसको जब आप पूरा सॉल्व करेंगे तो ये कुछ वैल्यू आएगा इधर से, ये 1/2 का स्क्वायर है तो 1/4 इधर आ जाएगा, तो ये 1/2 ही आएगा। और इधर आप देखेंगे ध्यान से तो क्या आ रहा है, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा, तो ये 1 आ गया। यहाँ पे थीटा की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। अब सेकेंडरी फोर्स में आ जाइए, सिमिलर कंडीशन। अब यहाँ पे सेम वैल्यू सब जगह पे है, सिर्फ आपको एक n जो है डिफरेंट मिल रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ 2 m 11.5 ओमेगा 25 पॉइंट समथिंग आया था, 37 का स्क्वायर और स्क्वायर इंटू आर कितना है 0.07075, ठीक ना, डिवाइडेड बाई n। अब n कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे n आप निकाल सकते हैं। n क्या होता है, l/r, l दिया हुआ है 0.3 अपन 0.075 दिया हुआ है कि नहीं, तो यहाँ से आप n का वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है ना। ये आप निकालेंगे तो ये 4 आएगा आपका, ठीक है ना, आप निकाल के देख लीजिएगा। ये हम 4 यहाँ डायरेक्ट रख दिए इंटू ये स्क्वायर रूट ये साइन अल्फ़ा मतलब साइन 45 डिग्री, साइन 2 अल्फ़ा 90 1 आ जाएगा, तो यहाँ पे 1/√2 और साइन 2 थीटा का स्क्वायर आ गया, प्लस यहाँ पे cos 2 थीटा है दोस्त, सॉरी cos 2 अल्फ़ा, और अल्फ़ा का वैल्यू 45 डिग्री है, तो ये वैल्यू आ जाएगा क्या आपका 0 आ जाएगा कि नहीं। और यहाँ साइन 2 अल्फ़ा सही है, यहाँ साइन स्क्वायर 2 थीटा बच जाएगा, ठीक है। हाँ, तो अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक ना, तो ये 1/√2 उस पर स्क्वायर पे है तो इधर आएगा बाहर, तो 1/√2 बचेगा, ठीक है ना। और इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो ये पूरा का पूरा सॉल्व करके आपका 836, ठीक है ना, इंटू साइन 2 थीटा आएगा, ठीक है ना। और अब आएगा साइन 2 थीटा, ये सेकेंडरी फोर्स, तो ये आया कितना 836 साइन 2 थीटा। अब आपसे यदि मैक्सिमम पूछ रहा है, ठीक है ना, क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, तो आपसे पूछा है मैक्सिमम रिजल्टेंट सेकेंडरी फोर्स, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ साइन 2 थीटा क्या होता है 1, और कितने पे थीटा 90 डिग्री, यहाँ 2 थीटा 90 डिग्री रखेंगे तो थीटा कितना आ जाएगा 45 डिग्री, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा एट थीटा इक्वल टू 45 डिग्री। एफ एस जो आपका सेकेंडरी फोर्स है दैट विल बी मैक्सिमम एंड इट विल बी 836 न्यूटन, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप दिस कैन बी सॉल्व वेरी इजीली, ठीक है, इफ यू आर नोइंग दिस फार्मूला। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और फर्दर हम लोग इसके बाद एक न्यूमेरिकल करेंगे, ठीक है ना, उसके बाद कुछ हाइलाइट्स, कुछ एग्जाम स्पेशल हम लोग देखेंगे। फिर किसी नए टॉपिक पे अपन मिलेंगे, तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मुस्कुराते रहिए।